तो आज के वीडियो हम लोग 2x2 सीखने वाले हैं। पिछले वीडियो में इसका अनबॉक्सिंग का वीडियो डाल चुका हूं, आप लोग जाकर उसे देख लीजिए। आज से हम लोग 2x2 का ट्यूटोरियल सीखेंगे कि हम लोग इसे बिगिनर्स मेथड से कैसे सॉल्व करेंगे। उसके बाद हम लोग फास्ट मेथड से क्यूब को सॉल्व करना सीखेंगे। तो सबसे पहले हम लोग बिगिनर्स मेथड से आज सीख लेते हैं, उसके बाद हम लोग फास्ट मेथड का उपयोग करेंगे। तो बिगिनर्स मेथड को सॉल्व करने से पहले मैं आपको एक बेसिक जानकारी देता हूँ। यदि आपको 3x3 रूबिक्स को सॉल्व करना आता है तब तो यह वीडियो आपके लिए बिल्कुल भी आसान होने वाला है, क्योंकि उसमें जो एल्गोरिथम यूज होता है सेम वही एल्गोरिथम इसमें भी यूज होगा। और इसमें कुछ रोटेशन है, अगर आप लोग नहीं जानते हैं तो मैं आपको बता देता हूँ। अगर 3x3 आप लोग नहीं सॉल्व किए हैं तब भी आपके लिए वीडियो मैं आसान कर दूँगा। तो सबसे पहले मैं आपको एक रोटेशन बताता हूँ जो इसमें यूज होने वाला है। जैसे इसको बोलते हैं आर। जब हम लोग राइट लेयर को आप ऊपर करेंगे तो आर, नीचे करेंगे तो आर प्राइम। आर प्राइम या आर डैश बोलिए, आर प्राइम। और इसको जब हम लोग ऊपर करेंगे तो एल बोलेंगे, एल प्राइम बोलेंगे, और नीचे करेंगे तो एल प्राइम या एल डैश एल प्राइम एल। इधर भेजेंगे तो यू, इसके अपोजिट यू प्राइम। और इसे हम लोग जब हम फ्रंट लेयर को मूव करेंगे तो इसे एफ बोलेंगे, और जब ऊपर करेंगे तो एफ प्राइम। और पिछला वाला हम लोग का बैक में है तो इसे हम लोग बी बोलेंगे, और ऊपर करेंगे बी प्राइम। बस आप लोगों को यही ध्यान रखना है। और इसमें हम लोग दो एल्गोरिथम का यूज करेंगे और हमारा जो पूरा क्यूब है वो ईजिली सॉल्व हो जाएगा। तो आज से हम लोग 2x2 का ट्यूटोरियल्स सीखने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ इसमें क्या करना रहता है। हम लोगों को लेयर बाय लेयर सॉल्व करना रहता है। जैसे फर्स्ट लेयर हम लोग सॉल्व करें, जैसे हम लोग 3x3 रूबिक्स को सॉल्व करते हैं वैसे हम लोग को इसको भी सॉल्व करना होता है। तो हम लोग सबसे पहले इसको स्क्रैम्बल कर लेते हैं। तो हमारा जो पूरा क्यूब है स्क्रैम्बल हो चुका है। अब हम लोग क्या करेंगे, तो इस क्यूब को स्क्रैम्बल हो जाने के बाद हम लोग एक कलर को चूज करेंगे और उसको हम लोग बॉटम में कर देंगे। मैं तो वाइट को बॉटम में करके सॉल्व करता हूँ, आप भी शुरू में आप लोग वाइट को नीचे करके सॉल्व करेंगे तो काफ़ी बेहतर होगा। मैं तो वाइट को ही नीचे करके बनाता हूँ। तो इसमें हम लोग को क्या करना रहता है, एक लेयर बनाना रहता है। सबसे पहले हम लोग वाइट को नीचे रखेंगे। देखिए जो भी बनाना रहेगा उसको हम लोग नीचे करेंगे। जैसे वाइट को हम लोग को नीचे बनाना है तो वाइट हम लोग का यहाँ पर है, वाइट है, ब्लू है और ऑरेंज है। अब हम लोग को ऐसा यहाँ पर हम लोग को कौन सा पीस लाना चाहिए, यहाँ पर हम लोग को आना चाहिए ब्लू और नीचे वाइट हो। तो जैसे इसमें खोजेंगे ब्लू, और या तो हम लोग ब्लू और वाइट को यहाँ पर लाएं या तो हम लोग ऑरेंज और वाइट को यहाँ पर लाएं। जैसे हम लोग का ब्लू और वाइट, जिसमें हम लोग को वाइट वही वाला पीस लेना है। जैसे यहाँ पर है, इसमें ऑरेंज है और वाइट है, तो इस वाले पीस को हम लोगों को यहाँ पर लाना है तो उसके ऊपर हम लोग रख देंगे। अब हम लोग देखेंगे कि वाइट हम लोग के ऊपर है। इसमें 3 कंडीशन मिलेंगे, या तो वाइट ऊपर हो, या तो आपके फ्रंट पर हो, या राइट साइड में हो। इसमें 3 केस मिलेंगे और तीनों केस मैं आपको बता दूंगा। यदि वाइट आपके ऊपर हो तो सबसे पहले हम लोग को क्या करना है, ऊपर करना है, फिर 2 बार मूव करके नीचे कर देना है। अब इसको हम लोग को देखिए यहाँ पर ऑरेंज है, रेड है। देखिए यहाँ पर यदि ऑरेंज आ गया तो वाइट नीचे मैच हो जाएगा, ऑरेंज से ऑरेंज मैच हो जाएगा। तो सबसे पहले इसको हम लोग यहाँ पर लाएंगे। इस वाले पीस को यहाँ पर जाना तो इसको ऊपर हम लोग लाएंगे। अब हम लोग वाइट देखेंगे हम लोग के राइट में है या फ्रंट पर। देखिए वाइट हम लोग के राइट में है, तो ऊपर जो एल्गोरिथम दिखाई दे रहा है बस हम लोग लगाना है आर यू आर प्राइम। देखिए ऑरेंज के सेंटर पीस से ऑरेंज से मैच हो गया और वाइट से मैच हो गया। अब हम लोग या तो हम लोग ग्रीन और वाइट वाला पीस लें यहाँ पर, या तो हम लोग ब्लू और वाइट वाला पीस लें। तो यहाँ पर है रेड और ग्रीन वाला, तो रेड ग्रीन तो अभी नहीं। हाँ देखिए यहाँ पर ग्रीन है और वाइट भी है, तो इसको हम लोग यहाँ पर कर लेंगे। क्योंकि इस वाले पीस को यहाँ पर जाना है तो ग्रीन से मैच हो जाएगा और वाइट नीचे चला जाएगा, तो इसको हम लोग यहाँ पर कर लेंगे, इसको ऊपर। इस वाले पीस को यहाँ पर जाना है तो इसको हम लोग सबसे पहले फ्रंट पर कर लेंगे। अब हम लोग देखेंगे वाइट हम लोग के इसमें किस में फ्रंट पर है। पिछले कंडीशन हम लोग के राइट में था, इसमें हम लोग को फ्रंट पर है। तो सबसे पहले इसको हम लोग उधर कर भेज देंगे, फिर इसको हम लोग बाहर निकालेंगे। अब इसको हम लोग यहाँ पर कर देंगे और नीचे कर देंगे। देखिए इससे मैच हो गया, ग्रीन से मैच हो गया, वाइट से मैच हो गया। हम लोग का 3 पीस देखिए अरेंज हो चुका है और हम लोग का फर्स्ट लेयर कंप्लीट होने वाला है। बस हम लोग को एक पीस यहाँ पर लाना है, या तो हम लोग ब्लू वाइट को लाएं या तो रेड। बस एक ही पीस लाना है जिसमें वाइट हो। यहाँ पर आ गया, देखिए
ब्लू ब्लू से मैच होगा, नीचे हम लोग का वाइट चलाएगा और रेड रेड से मैच हो जाएगा। तो इस समय हम लोग का वाइट जो है वो राइट साइड में है। तो हम लोगों को पता है यदि राइट साइड में हो तो आर यू आर प्राइम कर देंगे, हम लोग फर्स्ट लेयर इजीली सॉल्व हो जाएगा। यदि आपको इस तरह का केस मिले कि वाइट हम लोग के नीचे वाले लेयर में है, तो हम लोग को टॉप में लेयर में खोजना रहता है लेकिन इसमें नीचे है, तो सबसे पहले हम लोग इसके बाहर निकालेंगे। बाहर निकल गया, हम लोग देखेंगे वाइट हम लोग के राइट साइड में है तो आर यू आर प्राइम से इंसर्ट कर देंगे। बस हम लोग का एक ही केस था। अब हम लोग सेकेंड लेयर की बात कर लेते हैं। सेकेंड लेयर हम लोग का करना रहता है, टॉप में सारा येलो लाना रहता है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, फर्स्ट लेयर सॉल्व हो जाने के बाद अब हम लोग को सेकेंड लेयर सॉल्व करने के लिए टॉप पे सारा येलो लाना रहता है। तो येलो देखिए एक पे येलो तो है, इन तीनों पर नहीं है, तो इन तीनों पर हम लोगों को लाना है। क्योंकि देखिए हम लोग येलो क्यों इस पर ला रहे हैं, क्योंकि देखिए वाइट का अपोजिट हम लोग का येलो होता है, इसलिए हम लोग यहाँ पर येलो टॉप में सारा येलो बनाएंगे। एक येलो यहाँ पर है, तो सबसे पहले हम लोग क्यूब को इस तरह पकड़ लेंगे। अब देखिए येलो हम लोग के फ्रंट पर है तो ऊपर जो एल्गोरिथम दिखाई दे रहा है बस बार बार हम लोग लगाएंगे जब तक कि हम लोग का पीस है सही से अरेंज ना हो जाए। ये वाला जो येलो है ऊपर ना चला जाए टॉप में। आर यू आर प्राइम यू प्राइम आर यू आर प्राइम यू प्राइम आर यू आर प्राइम यू प्राइम आर यू आर प्राइम यू प्राइम। अब देखिए हम लोग का नीचे लेयर में जा चुका है, एक पेयर जैसा लग रहा है, नहीं पेयर तो नहीं बोल सकते हैं लेकिन एक हेडलाइट जैसा लग रहा है। तो फिर हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग इस वाले पीस को यहाँ पर लाएंगे। हम लोग का इस तरह नहीं कर लेना कि यहाँ से फिर लगाना चालू कर दें, क्योंकि हम लोग का ये वाला जो पीस है वो बिगड़ चुका है। तो इसको हम लोग वापस यहाँ पर लाएंगे, मूव करके यहाँ पर आ चुका है। फिर हम लोग लगाएंगे आर यू आर प्राइम यू प्राइम आर यू आर प्राइम यू प्राइम फिर आर यू आर प्राइम यू प्राइम आर यू आर प्राइम यू प्राइम। देखिए हम लोग का यहाँ पर आ चुका है। अब हम लोग क्या करेंगे, इसको मूव करके यहाँ पर लाएंगे और वापस हम लोग वही एल्गोरिथम लगा देंगे आर यू आर प्राइम यू प्राइम आर यू आर प्राइम यू प्राइम आर यू आर प्राइम यू प्राइम आर यू आर प्राइम यू प्राइम। मान लीजिए हम लोग को फ्रंट पे आ रहा था तो हम लोग 4 बार लगा रहे थे, यदि राइट साइड में रहता तो 2 बार में लगाने पर हम लोग का जो येलो है टॉप में आ जाता। देखिए हम लोग को टॉप में आ चुका है। अब हम लोग इस तरह होल्डिंग पोजीशन इस तरह कर लेना है, टॉप में सारा येलो। देखेंगे कि हेडलाइट जैसे यहाँ पर ग्रीन है तो यहाँ पर भी ग्रीन होना चाहिए, ऐसा पीस को देना इस वाले लेयर में। देखिए ये वाला लेयर नहीं है, इसमें भी नहीं है। देखिए इन दोनों ने एक पेयर जैसा लग रहा है। देखिए ब्लू ब्लू से मैच है इस तरह। यदि इस तरह का कंडीशन मिले, इसमें 2 कंडीशन है। मान लीजिए एक पेयर मिल रहा है, पेयर तो नहीं बोल सकते लेकिन एक हेडलाइट मिल रहा है। यदि आपको हेडलाइट मिले तो उसको हम लोग को राइट में रखना और ऊपर जो एल्गोरिथम दिखाई दे रहा है बस हम लोग को सिंपली वही लगा देना है आर यू आर प्राइम यू प्राइम आर प्राइम एफ फिर R2 यू प्राइम और लास्ट में आर प्राइम यू प्राइम फिर आर यू आर प्राइम और लास्ट में हम लोग को एफ प्राइम कर देना है। तो उसके बाद हम लोग को क्या करना है, इसे मूव करके मैच कर देना है। देखिए हम लोग का 2x2 ईजिली सॉल्व हो चुका है। और मान लीजिए आपका ये वाला कंडीशन ना मिले, मैं एक कंडीशन और बता देता हूँ। अगर मान लीजिए आपका कोई भी हेडलाइट ना मिले, मतलब कोई भी कलर मैच ना हो, तो हम लोग को क्या करना है, होल्डिंग पोजीशन किसी भी तरह पकड़ लेना है और वो जो ऊपर एल्गोरिथम दिखाई दे रहा है बस हम लोग को वही लगा देना है। पहले हम लोग को एफ कर देना है, फिर आर, फिर यू प्राइम, फिर आर प्राइम, फिर हम लोग को यू प्राइम कर देना है, फिर आर, फिर यू, फिर आर प्राइम, फिर एफ प्राइम, फिर हम लोग को आर यू आर प्राइम यू प्राइम, फिर आर प्राइम, उसके बाद एफ कर देना है, फिर आर और लास्ट में एफ प्राइम। तो हम लोग का क्यूब इजीली सॉल्व हो गया। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नया हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।